স্বাধীনতা দিবসে অনন্য নজির দৃষ্টিহীন পড়ুয়াদের সঙ্গে 72তম স্বাধীনতা দিবসের উদযাপিত করলেন কোয়ারি আমির ফাউন্ডেশনের কর্ণধার জায়েদ আনোয়ার। আজ 15ই আগস্ট, দিকে দিকে পালিত হচ্ছে 72তম স্বাধীনতা দিবস। কাশ্মীর থেকে কন্যাকুমারী একটাই ধ্বনি, বন্দে মাতরম। কলকাতা জিএস অ্যাভিনিউয়ে কোয়ারি আমির ফাউন্ডেশনের এই স্বাধীনতা দিবসে পালন করলেন কচিকাঁচাদের সঙ্গে। এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন সাংসদ ইদ্রিস আলী, এম এ আলী, প্রতিষ্ঠানের কর্ণধার জায়েদ আনোয়ার সহ বিশিষ্টরা। দেশাত্মবোধক গান দিয়ে শুরু হয় অনুষ্ঠান। জাতীয় পতাকা উত্তোলন করেন সাংসদ ইদ্রিস আলী। পিছিয়ে পড়া দুস্থ মানুষের জন্য এই কোয়ারি আমির ফাউন্ডেশন বহু সামাজিক কাজ করে চলেছে। এদিন দৃষ্টিহীন ছাত্রছাত্রীরা গান গেয়ে বাদ্যযন্ত্র বাজিয়ে দর্শক মনে ছাপ ফেলে। ইচ্ছে শক্তি থাকলে সব সম্ভব, সেটাই দেখালো ওরা। কচিকাঁচাদের সঙ্গে খুশি ভাগ করে নিতে পেরে উচ্ছ্বসিত জায়েদ আনোয়ার। অবশ্যই, আজকে ভারতবর্ষ স্বাধীন হয়েছিল 1947 সালের 15ই আগস্ট। 14 তারিখে রাত্রি 12টার পর থেকে স্বাধীন হয়েছিল এবং আমরা সেই স্বাধীনতা দিবস অত্যন্ত মর্যাদা সহকারে পালন করে থাকি। আজও পশ্চিমবঙ্গের সমস্ত জায়গাতেই কোনায় কোনায় এই স্বাধীনতা দিবস পালিত হচ্ছে। আজকে আমি মিস্টার কোয়ারি আমির ফাউন্ডেশনের কর্ণধার, হেড, যিনি আমাদের সকলের অত্যন্ত প্রিয় জায়েদ আনোয়ার সাহেব, তিনি আজকে যে সুন্দর একটা অনুষ্ঠান করেন, যে যারা ব্লাইন্ড সেই ছেলে মেয়েদের নিয়ে এত একটা সুন্দর অনুষ্ঠান, তাদের যে ভালোবাসা, তারাও আজকে যে স্বাধীনতা দিবসে তারাও আমাদের সঙ্গে হাত লাগিয়ে ফ্ল্যাগ তুলল, একটা আনন্দ পেল, এটা কিন্তু খুব একটা অভিনব ব্যাপার। আজকে অভিনব ব্যাপারে আমরা এখানে আমাকে আমন্ত্রণ জানানোর জন্য এখানে আমি আসতে পেরে নিজেকে খুশি, খুব খুশি। আমরা চাই যে পশ্চিমবঙ্গে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় তার নেতৃত্বে এখানে শান্তি বিরাজ করছে, কিন্তু ভারতবর্ষ যারা শাসন চালাচ্ছে সেই বিজেপি সরকার, তারাই কিন্তু এই পশ্চিমবঙ্গে সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি বিনষ্ট করার চেষ্টা করছে। আমরা সমস্ত সেকুলার হিন্দু মুসলমান শিখ ইসাই সকলে মিলে আজকের দিনের আমাদের এ প্রতিজ্ঞা হোক যে আমরা দাঙ্গা চাই না, আমরা শান্তি চাই, ধর্মে ধর্মে বিভেদ নয়, ধর্মে ধর্মে সমন্বয় গড়ে উঠুক। আজকে হিন্দু মুসলমান শিখ ইসাইয়ের মিলন হোক, আর যারা ওই আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং অমিত শাহ যারা বাংলায় এসে বাংলার মাটিকে খারাপ করার চেষ্টা করছে, তারা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় যতদিন মুখ্যমন্ত্রী থাকবেন, তিনি যতদিন পাওয়ারে থাকবেন, তার যদি ক্ষমতা থাকবে, তিনি থাকতে এগুলো করতে দেওয়া যাবে না আজকে, তাই। এবং আপনারা জানেন যে সামনে বকরিদ, ঈদুল আজহা, সেই ঈদুল আজহাও যাতে শান্তিতে পালিত হয় সেটা আমরা কামনা করব। তারপরে আবার পূজা আছে, সব কিছুই আছে, সেগুলোও ব্যাপারও শান্তিতে পালিত হয়। আজকের এই পবিত্র জায়গায় পবিত্র মুহূর্তে আমরা সেই কামনা করি। আজ 15 আগস্ট, সবসে পহলে আজ 15 আগস্ট সবকো ইন্ডিপেন্ডেন্স মুবারক হো। আজ 15 আগস্ট, আজ 71 ইন্ডিপেন্ডেন্স আজাদি, 71 কমপ্লিট হওয়া, 72 কন্টিনিউ কর রে। और दूसरी बात क्या है कि आज जैसे कि आप जानते हैं कि आज ये झंडा भारत को बचाने के लिए तिरंगा उठाना ज़रूरी है, भारत को बचाने के लिए तिरंगा उठाना ज़रूरी है। ये हमारा शान है, आन है, बान है। आपने देखा है, एक भगवा एक अल्फाज है जो घूम रहा है, उसके लिए ये तिरंगा उठाना ज़रूरी है, क्योंकि जो सोच है हिंदुस्तान का, आइडिया है, सोच है, उस पर कहीं ना कहीं हावी हो रहे हैं एक ताकत, उसके लिए झंडा, हम तमाम लोगों को झंडा उठाना ज़रूरी है। दूसरी बात है कि जो मैं ना कमज़ोर लोगों के साथ, मैं वो अल्फाज नहीं कहना चाहता हूँ, आँख के माजूर जो लोग हैं, वो अल्फाज नहीं कहना चाहता हूँ, किसलिए कि मेरे वालिद मरहूम भी आँख से माजूर थे, तो मैं कहीं ना कहीं अपने वालिद को मिस कर रहा था अराउंड, तो मैं उनमें अपने वालिद खोज रहा हूँ और मेरे वालिद उसमें कहीं बैठे। अब आते हैं कि दूसरी बात क्या है कि आज का जो प्रोग्राम की जो नौयत है, जो मतलब दीज आर थिंग्स, कम बैक टू द पॉइंट्स एंड देन एंड वट इज़ के मैं चाह रहा था कि अब आते हैं कि
देखिए आज के स्पीच में जो मोदी जी ने कहा है, मैं कोई एज अ सिटीजन बात कर रहा हूँ, मैं कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं हूँ, मैं सिर्फ सिटीजन बात कर रहा हूँ। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका देयर इफ दे सबमिट द रिपोर्ट एंड एवरी इंडिपेंडेंस, हर इंडिपेंडेंस में वो रिपोर्ट सबमिट करते हैं, दे नेवर स्पीक एनीथिंग बबली थिंग्स ना सम प्ली पड़ा, दे सबमिट द रिपोर्ट्स। सो आई थिंक मैं रिक्वेस्ट करता हूँ एज अ सिटीजन कि आने वाले मे बी ये रहेंगे या नहीं रहेंगे, मेरे ख्याल से 6 महीने बाद ये नहीं भी रह सकते हैं, एक ताकत है। अगर ये नहीं रहे तो अगर कोई भी आता है तो वो इस रिपोर्ट सबमिट करे कि क्या इन्होंने डेवलप किया, क्या क्या किया। 15 अगस्त आज़ादी का माने रिपोर्ट सबमिट करना, आपको स्पीच जो मिसगाइड नहीं करना। अब आते हैं कि आज जो माहौल है मुल्क का जो माहौल है, आज से कबल 1970s डेकेड में युगांडा का एक तानाशाह आया था, डिक्टेटर तानाशाह आया था, ईदी अमीन साहब। एक रात वो उठता है और उठ के बोलता है अल्लाह मियां ने मुझे ख्वाब दिखाया, एशियाई मुल्क को इस मुल्क से निकालो, एशियाई मुल्क को इस मुल्क से निकालो। एशिया में सब कॉन्टिनेंट के सभी लोग आते हैं। तो जब वो माहौल था ना, तो मैं उसी माहौल को आज हिंदुस्तान में फील कर रहा हूँ, हम उसी माहौल को हिंदुस्तान में फील कर रहे हैं। उस दौरान पूरे दुनिया से बहुत हिंदुस्तान उस दौरान नहीं बोला था, आज एक ही शेरनी है इस मुल्क में जो लड़ रही है, जो कर रही है, जो बोल रही है, वो है ममता बनर्जी साहिबा। और मैं चाहता हूँ इसका आप सपोर्ट करें, और इसके सपोर्ट हम जितने भी लोग हैं सपोर्ट कर रहे हैं, और आप तमाम लोग हजरात से गुजारिश है कि जो एक सोच है सेकुलर माइंड की एक सोच है, एक ही शेरनी लड़ रही है, आप दिखाएं ना कौन लड़ रहा है, एक ही वो लड़ रही है, इसको सपोर्ट करें। और इसको इसे देखिए, वो 8 साल के बाद उसकी भी गवर्नमेंट नहीं रही, 8 साल के बाद ईदी अमीन की भी गवर्नमेंट नहीं रही, वो चला गया। और उन्होंने जब उस दौरान बांग्लादेश आज़ाद हुआ था, तो जितने भारतीय मूल के जितने भी एशियाई मूल के लोग थे, उस दौरान पे एशियाई मूल के लोगों के साथ ये मसला आया था कि वो अपने प्रॉपर्टी वहाँ छोड़ के आ गए थे। तो वहाँ के सिटीजन जो थे ना, वो जो कब्जा कर रहे थे जगह को, तो उन्होंने बोले फ्री में मिला, बांग्लादेश इनको फ्री में मिला, तो उसी तरह वो बोलते थे वो प्रॉपर्टी फ्री में मिला। तो मेरा जहन जहाँ भी जाता है, मैं इस गवर्नमेंट को मिलाना चाहता हूँ। 40 लाख लोगों की बात जो आप करते हैं, देखिए अगर आप कोई चीज़ आइडेंटी करते हैं, सपोज इज़ बिलोंग टू सम अदर कंट्री, तो उस आपको प्री बार्गेनिंग एक वर्ड है, मतलब कि आप उनसे पूछे ना कि वो उनका है कि नहीं है। अगर है पहले वो तो एक्सेप्ट करें उनका आइडेंटिटी क्या है। आप एक दिन सुबह उठते हैं और बोलते हैं कि ये है ही नहीं, ऐसा नहीं होता ना। कैमरा समीर पालर साथ सत्यजित अधिकारी, रिपोर्ट 24 आवर्स टीवी।